Assalamu alaikum everyone. God bless you all. I hope you're doing well, you're doing great, and you're having a good spirit and health. So, my dear audience, कुछ देर पहले जो लास्ट डेज थे समर के, जब बहुत ज़्यादा रेन हो रही थी पाकिस्तान में, तो हमारे फार्म पे कुछ हमने पेट्स रखे हुए थे जस्ट टू हैव फन और टू हैव अ ब्यूटीफुल सीन, कोई नज़ारा लेने के लिए कोई पेट्स के साथ रौनक मेला लगाया हुआ था अपने फार्म पे। तो मैं उनके पास चला गया। कुछ देर के बाद, और अर्ली मॉर्निंग थी, कुछ देर के बाद वहाँ पे बारिश शुरू हो गई। उससे पहले बहुत खूबसूरत सीन चल रहा था। Birds were chirping and singing and the nature music was so cool and good, and I was really enjoying and meditating and having feel like yoga. मैं सब इनके नज़ारे लेता रहा। ये शीप्स थे हमारे पास, लैम्स, और फिर कुछ हैंस। ये मुर्गियाँ एंजॉय कर रहे हैं, खा पी रहे हैं। इनको खाना शाना खिलाया। फिर कुछ डक्स थी वहाँ पे, डक्स वगैरह को खाना दिया। सारा सीन बड़ा अच्छा चल रहा था, खूबसूरत। ये डक्स एंजॉय कर रही हैं, उनके हार्ट्स बने हुए हैं। ये मुर्गे एंजॉय कर रहे हैं। बट ऑल ऑफ अ सडन रेन स्टार्टेड एंड आई वाज रियली हैप्पी। बराने रहमत है, बीमारियां दूर हो जाती हैं। पोल्यूशन, पाकिस्तान में तो पोल्यूशन दूर करने का एक बहुत बड़ा जरिया है बारिश। और फिर बारिश स्टार्ट हो गई। खूबसूरत सीन, नज़ारे बारिश में ऐसे ही है। पेट्स को फिर मैंने बंद कर दिया, एक साइड पे ले आया, शेड पे ले आया। लैम्प भी and ducks, rabbits and whatnot, everything was covered, but बारिश रुक ही नहीं रही थी, and there was so continuous raining. Oh my God, unbelievable. बारिश होती चली जा रही है, होती चली जा रही है, होती चली जा रही है। इवन फिर 8-10 घंटे बारिश हुई। जब 8-10 घंटे बारिश मुसलसल हुई तो सिटी का, पूरे सिटी के अंदर जो सैनिटेशन और ड्रेन सिस्टम है वो बैठ गया वो फ्लॉ पर। वो पहले ही नहीं सही चल रहा और ऊपर से इतना पानी इकट्ठा, और क्या हाल। तो वो फिर फ्लड की शक्ल अख्तियार कर। कुछ जानवरों को तो हमने कुछ को बचा लिया, कुछ फिर अल्लाह को प्यारे हो गए, नहीं बच पाए। ये देखें, 4-4 फुट फिर पानी आ गया वहाँ पे। 4 फुट ऊंचा रूम अभी यहाँ तक नहीं आया था। और फिर कुछ देर के बाद ये देखें, मेरे अपने पाँव भी पानी के अंदर है, ऊपर नीचे हर तरफ से फिर पानी आया। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत करे। फिर यहाँ से हमने अपने पेट्स को ट्रांसफ़र किया, फिर अपने फार्म से घर पे ले गए। उनकी कुछ देर खिदमत जो कर सकते थे वो की। पेट्स भी जानदार होते हैं, उनकी केयर, उनसे लव, ये सारा कुछ करना। अगर पेट्स की आप केयर नहीं कर सकते फिर पेट्स मत रखिए, और कर सकते हैं तो फिर रखें।